नमस्कार शुभदा विद्यालय यूट्यूब चॅनलमध्ये आपलं मनापासून स्वागत आज आपण इयत्ता पाचवीच्या वर्गाचा हिंदी विषयाचा तास घेणार आहोत आणि या तासाला आपण हिंदीची संकलित मूल्यमापन द्वितीय सत्र परीक्षेची प्रश्नपत्रिका आपण या ठिकाणी उत्तरासहित सोडवणार आहोत ही प्रश्नपत्रिका चाळीस गुणांची आहे आणि ही सोडवण्यासाठी आपल्याला दोन तासाचा वेळ हा दिला जाणार आहे मित्रांनो आपण नवीन असाल अजूनही चॅनलला आपण सबस्क्राईब केलं नसेल तर चॅनल सबस्क्राईब करून बे बेल आयकॉनवर क्लिक करून ठेवा म्हणजे यासारखे नवनवीन नम व्हिडिओ आपल्याला सहज उपलब्ध होतील डिस्क्रिप्शन बॉक्समध्ये सर्व विषयांच्या प्रश्नपत्रिका अशाच पद्धतीने उत्तरासहित दिलेल्या आहेत त्याही अवश्य पहा आपल्याला काही अडचण आल्यास कमेंट करा आपल्याला त्या विषयाची ही लवकरच पाठवली जाईल इयत्ता पाचवी विषय हिंदी प्रश्न पहिला रिक्त स्थानोकी पूर्ती करू पाचंको केले सावित्रीबाई फुले का तीन जनवरी बालिका दिवस के कब से मनाया जाता है तो मनोहरपुर नामक एक सुंदर गांव था तीन पानी और धूप पाकर बीज में अंकुर फूटा चार मनोहरपुर नामक एक आदर्श गांव था पांच गांव की मिट्टी बहुत उपजाऊ थी सही और गलत लिखिए चिन्ह लगाइए अंकों को के। एक हमें आजादी बड़ी आसानी से मिली गलत दो, दोनों भाई अलग अलग रहते थे सही तीन होली और दिवाली हमारे राष्ट्रीय त्यौहार है गलत चार शिक्षा हमें स्वावलंबी और सजग बनाती है सही पाँच बाढ़ से फसलें नष्ट हो जाती है सही प्रश्न दूसरा एक वाक्य में उत्तर लिखे पांच अंकों के लिए एक हमारा देश कब स्वतंत्र हुआ उत्तर हमारा देश पंद्रह अगस्त 1947 को स्वतंत्र हुआ दो भारत कैसी धरती है भारत ऐसी धरती है जहाँ पर गंगा जमना बहती है तीन, बीच कहाँ पड़ा था बीच नदी के किनारे पड़ा था अगला प्रश्न शहर के चित्र से हमें कौन से संदेश दिए गए हैं? हवा शुद्ध पानी का तंत्र स्वस्थ जीवन का मंत्र स्वस्थ स्वच्छ नगर सुंदर नगर अनुशासन के साथ देश का विकास पाचवा मनोहरपूर गाव कैसा था मनोहरपूर एक सुंदर गाव था ब नीचे दे गए किसने किससे कहा किसहा पाच के लिए एक खात पाने खाने दो अंकुर ने चिड़िया से कहा। आज तीन जनवरी बालिका दिवस है ना सृष्टि ने दुर्वा तुम्हारी मदद करने वाला कोई नहीं है बड़े भाई ने छोटे भाई से कहा व्याख्यान देने जा रहा हूं पहली श्री के पुत्र ने अपनी माँ से कहा चलो झुकझुकड़ी वर्ष ने सभी बच्चों से कहा प्रश्न तीसरा निम्नलिखित शब्दों के समानार्थी शब्द लिखो बीज बी चिड़िया पक्षी गर्व घमंड, निर्मल स्वच्छ अगला प्रश्न निम्नलिखित शब्द के विरुद्धार्थी शब्द लिखो आनंद दुखी पुरानी नई, सपूत कपूत साप गंदा। को, वाक्यों में प्रयोग करो आज़ादी पंद्रह अगस्त उन्नीस को हमें अंग्रेजों से आजादी मिली वतन हमारा वतन एक है खुश नई साइकिल देखकर मैं बहुत खुश हो गया प्रश्न चौथा तुम अपनी माँ की सहायता किन कामों में करते हो उन कामों की सूची बनाओ सुबह से लेकर रात तक आप अपनी माँ को कैसे सहायता करते हो उसके बारे में यहाँ पर लिखना है यादी बनानी है सूची बनानी है पहला काम तुम क्या करते हो माँ को पानी देते हो बर्तन वाचते हो झाड़ू लगाते हो माँ को खाना देते हो माँ को बाहर सब्जी ला के देते हो किराना दुकान से माल ला के देते हो दवाइयाँ देते हो माँ के पैर पड़ते हो इस तरह से आपको कई सारी बातें यहाँ पर लिखते हैं अगला प्रश्न किसी एक निबंध पर लेखन लिखो मेरी माँ मेरी पाठशाला और मेरा देश महान यहाँ पर हम मेरी माँ निबंध देखने वाले विद्यार्थी मित्रांनो आज आपण इयत्ता पाचवीचे हिंदी विषयाची द्वितीय सत्र परीक्षेची प्रश्नपत्रिका आपण या ठिकाणी उत्तरासहित सोडवलेली आपल्याला हा व्हिडिओ नक्कीच उपयोगी ठरणार आहे यासारखे नवनवीन व्हिडिओ पाहण्यासाठी आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब करून बेल आयकॉनवर क्लिक करा थँक्यू फॉर वॉचिंग प्लीज सबस्क्राईब